अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों इस वक्त मैं मौजूद हूँ मेमन गोट में और ये है गुलाबी गोट फार्म राशिद भाई का। और यहाँ पे मुझे इनवाइट किया है मेरे दोस्त, मेरे भाई, बहुत से लोगों की नज़र में जुड़वा भाई जो है ना मुज़म्मिल ने। और यहाँ पर जो है ना इसने मुझे ज़िक्र किया कि भाई राशिद भाई बहुत ज़बरदस्त शौकीन है और एक ऐसे फार्मर हैं जिनसे मतलब सीखने को बहुत कुछ मिल सकता है हमें। बिल्कुल बिल्कुल जो है ना माशाल्लाह से इन्होंने जो सेटअप अपने एक अपना घर भी बाकायदा इसने मुझे बताया है यहीं पे कर लिया है, रिहाइश वगैरह सब। इसकी वीडियोस आपने यकीनन मुज़म्मिल की वीडियोस देखी ही होंगी या नहीं भी देखी जाके देखिएगा। वो जो एक वीडियो है उनके हवाले से जो कैसे घर वगैरह बहरहाल मैं यहाँ पर मुज़म्मिल की इनविटेशन पे आया हूँ और उसने बताया है कुछ बकरे जो है बकरा ईद के हवाले से भी हैं। और अगर आप चाह रहे हैं जो है ना कि भाई फार्म बनाना है तो यहाँ पर इतनी बकरियाँ हैं कि आप अपना फार्म भी रन कर सकते हैं। तो भाई मुज़म्मिल भाई को भी बोलने का मौका दे देते हैं। नहीं बिल्कुल मानी भाई, आप इंट्रोडक्शन करा रहे हैं, बड़ा ज़बरदस्त आपने ओवरव्यू दिया है फार्म से रिलेटेड। तो मैं दोस्तों को बस ये बताता चलूँ कि गुलाबी गोट फार्म की हिस्ट्री तो आप मेरे चैनल पे आपने देखी होगी, कैटल मार्केट कराची पे। बाकी इस वक्त अगर हम करंट की बात करें तो इस वक्त इनके पास कुर्बानी के बकरे भी मौजूद हैं और पलाई पर भी ये बकरियां ले रहे हैं जो शौकिया लोग पलवाते हैं। छोटे बच्चे भी मौजूद हैं और इसके अलावा बकरियां भी मौजूद हैं जो कि खाली पटें गब्बन बकरियां, वो भी उसके हवाले से भी अच्छी ऑफ़र्स हैं। और इसके अलावा जो है ना कुर्बानी के बकरों के हवाले से बड़ी अच्छी एक स्कीम है, वो इंशाल्लाह भी आपको बताते हैं। तो ये सारा सेटअप है ओवरऑल, आप यहाँ पे पलाई वगैरह भी करवा सकते हैं और बहुत कुछ इंशाल्लाह जब आप यहाँ आएंगे तो इनका सेटअप देख के प्रॉपर जो मॉडर्न फार्मिंग जिस तरह से की जाती है यानी कि प्रॉपर शेडिंग और लोहे के यानी कि शेड बनाने, पार्टीशन वगैरह, बिल्कुल बकरे बच्चे उस तरह से इन्होंने सारा तो मैं आपको सब चीज़ दिखाता हूँ और मुज़म्मिल भाई से ही डिटेल लेंगे कि भाई क्या हिसाब है, क्या वो स्कीम वाले के हिसाब से बता रहे हो, पलाई के क्या चार्जेस हैं, क्या शराइत है या क्या और मज़ीद बातें। तो जानवर पहले देखेंगे। अच्छा मैं पहले जो है ना आप लोगों को जो कुर्बानी के जो बकरे हैं ना वो दिखाऊंगा ताकि अभी क्योंकि बकरा ईद करीब है उस हवाले से हो जाए। फिर जो गोट फार्मिंग जो है ना के रिलेटेड ये वीडियो देखना चाह रहे हैं तो वो फिर हमारी उस वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। बिल्कुल। तो ठीक है मुज़म्मिल भाई स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी दोस्तों, कुर्बानी के बकरों से पहले एक स्पेशल दुम्बा जो कि मुज़म्मिल भाई आपको पता ही है आजकल काफ़ी ट्रेंड में, मतलब एक शौक में आ गया है इसका, लोग बड़ा पसंद कर रहे हैं इसको। बिल्कुल। और इसकी झालर के लोग बड़े दीवाने और माशाल्लाह ये तो काफ़ी अच्छा बड़ा है यार दुम्बा। और ये आएगा तो इसका साइज सही अंदाज़ा होगा। अच्छा ये भी फॉर सेल में है, काफ़ी एग्रेसिव भी जो कि ये होते हैं उमूमन ना ये वाली ब्रीड। बिल्कुल। और एक अच्छे उसमें है, साइज़ में भी अच्छा है, हेल्थ में भी अच्छा है। ये वाला भी सबसे पहले से दिखा रहे हैं क्योंकि स्पेशल एक अलग सी चीज़ है ये सबसे पहले हमने दिखा दिया भाई फॉर सेल में ये भी अवेलेबल है। लॉन्ग टेल शीप बेसिकली ये कहलाते हैं, जो इनकी यानी कि खासियत है। दुम्बों में नॉर्मली किसी में चक्की होती है, किसी में मतलब कुछ और सिस्टम होता है। मुझे तो दुम्बों की इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं है, लेकिन ये है कि ये चीज़ पता है कि ये एक यूनिक ब्रीड है, ये इम्पोर्टेड है, ये पाकिस्तान की ब्रीड नहीं है, देसी ब्रीड नहीं है और ये है थोड़ा सा ख़तरनाक। ठीक है। तो बस ज़्यादा इसको अच्छा इसकी डिमांड भी बता सकता हूँ मैं। 1,10,000 रुपये राशिद भाई ने इसकी डिमांड रखी है। अच्छा। और आप आइडिया कर सकते हैं कि कोई फार्मर छोड़ेगा नहीं मेरे ख्याल से। क्यों मानी? चले बिल्कुल जी। और हम लोग जो है अब चलते हैं कुर्बानी के बकरों की तरफ, फिर उसके बाद बकरियां वगैरह दिखाते हैं। बिल्कुल। ओके भाइयों, अब जो है वो हम लोग ये कुर्बानी के बकरे माशाल्लाह अंदाज़न आई थिंक 50+ होंगे या क्या 100+ हैं कुर्बानी के बकरे माशाल्लाह। कुर्बानी के बकरे 100 वो मुझे आइडिया। अच्छा और भी जगहों पे है ना सब में मसला ये सही है माशाल्लाह, कलरफुल और अच्छी सेहतों में है। तो आप क्या कुर्बानी के बकरों के हवाले से कोई स्कीम वगैरह क्या बता रहे थे? हाँ, स्कीम ये है कि नॉर्मली आपको पता है ना बछड़े में गाय में तो फिर भी इंसान को थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो जाता है वेट का कि क्या वेट है क्या नहीं है। बकरे में तो बहुत ही मुश्किल होता है मानी भाई एग्जैक्ट वेट का अंदाज़ा करना। तो इनके पास क्योंकि स्केल भी है, वेट स्केल कांटा वगैरह है, तो आप लाइव वेट करा सकते हैं और यहाँ लाइव वेट पर केजी के हिसाब से आपको ये बकरे मिल रहे हैं जो कि अभी आप दिखा रहे हैं। अच्छा। माशाल्लाह खूबसूरती में भरपूर है, सही है, बनाव में भरपूर है। और फिर इन्होंने पूरे साल पाला है इनको, मतलब बहुत छोटे से लास्ट ईयर से ये इनकी ग्रोथ कर रहे हैं। और उसके ऊपर अब ये जैसे आप देख सकते हैं इनकी अगर ये जो खिला रहे हैं ना, ये आपको शायद लगेगा कि हरी कुत्तर जो बछड़ों की होती है वो है, लेकिन मैं आपको बताऊं
कि ये हरी कुत्तर नहीं है, ये जंतर है। ये डंडियाँ आप देखें जंतर की, क्योंकि इन्होंने कुत्तर मशीन भी जो है ना, कटर मशीन जो है वो लगाई हुई है अपने पास ही। तो ये इसका फ़ायदा ये होता है कि उसकी जो डंडियाँ नॉर्मली बकरे ज़ाया कर देते हैं ना, सिर्फ पत्तियाँ खा लेते हैं, जंतर की डंडी ज़ाया कर देते हैं, तो वो नहीं होता। अब ये देखें, ये डंडी भी खाएंगे, सारी चीज़ें खाएंगे और इजीली जो है ना वो इनको हजम भी हो जाएगी, क्योंकि वो क्रश हुई हुई है ना। अच्छा, तो मुसम्मिल भाई, ये जो आपने बताया कि ये कुर्बानी के बकरे जो है वो वज़न यहाँ पे करके बाकायदा एक फ़िक्स रेट हम तय करेंगे, तो वो रेट क्या है वो तो बताएं ज़रा। देखें, रेट जो है ना 800 रुपीज़ पर लाइव वेट के पर केजी लाइव वेट के हिसाब से, 800 रुपये पर केजी के हिसाब से। अब आप मानी भाई थोड़ा सा ना, मैं अपने सारे दोस्तों को रिक्वेस्ट करूँगा कि महंगा सस्ता जज करने से पहले पहली चीज़ कि आप फिज़िकली विज़िट करें, ठीक है। दूसरी चीज़, आप अपनी पहले कैलकुलेशन लगाएं कि दुकान पे जब आप गोश्त अभी कसाई से ख़रीदने जाते हैं बकरे का, तो आई गेस 1200 से 1400 रुपये पर केजी ये चल रहा है इस वक्त बकरे का गोश्त के रेट, ठीक है, जिसमें जो कि सालिम गोश्त होता है ना। बकरे को अगर आप अभी लगाएंगे 800 रुपये केजी के हिसाब से, ठीक है, तो 50% भी अगर आप पकड़ लें उसका, तो उसके अंदर आपको समझ लें कि 1600 रुपये पर केजी के हिसाब से आपको कुर्बानी का बकरा ये मीट वेट में। फिर उसमें सिर्फ मीट नहीं होगा, उसमें कलेजी भी है, उसमें और पाए भी हैं और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप को अलग से खरीदनी पड़ती हैं अगर आप गोश्त खरीदने आजकल जाएंगे। तो इन चीज़ों के बहुत रेट हो गए। खैर, बहरहाल अच्छा, चलो, ये आपने बताया कि 100 हैं या 100 प्लस हैं वैसे बकरे? ये तकरीबन 100 प्लस मुझे राशिद भाई ने बताया। अच्छा, क्योंकि डिफरेंट डिपार्टमेंट्स है ना, एक ये है, तो पीछे भी एक सेक्शन है, वो वहाँ पर भी है, आप अगर देखें, ठीक है। अच्छा, तो उस तरफ चाहते हैं हम रास्ता देख लेते ताकि उधर ही जाके फिर वीडियो कंटिन्यू करें। रास्ता आई गेस यहाँ से नहीं है, वो बाहर से है। अच्छा, चलें फिर यहीं से दिखा देते हैं उनको, ओवरव्यू दिखा दें। मतलब इसमें बर्बरी भी हैं, इसमें टेडी बकरे भी हैं, इसके अंदर गुलाबी बकरे भी हैं, इसमें पटेरी भी हैं, इसमें कामोरी भी हैं। वो पिछला सबसे एंड में एक सेक्शन आपको दिख रहा होगा राजनपुरी, वहाँ पे सारे हैं राजनपुरी क्रॉस में जो है प्रिंट वाले जो लोग पसंद करते हैं, वो आखिरी सेक्शन के अंदर। सही। तो ये सारा माल जो है इतनी ब्यूटी वाला माल, और यानी कि अच्छे बनाव के अंदर आप दिखा सकते हैं कि माशाल्लाह सीने अच्छे खासे बने हुए। ये बकरा देखे ना, मुंडा टापरा जो है, इसका सीना कितना ज़बरदस्त बना हुआ है। इसमें यानी कि बिसर टापरे भी हैं, मुख्तलिफ हैं। तो ये सारे आपको 800 रुपीज़ पर केजी के हिसाब से मिल रहे हैं, जो कि मेरा ख्याल है कि पंजाब की मंडियों में या सिंध की मंडियों में, जहाँ किसी एक आध मंडी में उससे मिलते हैं ना वेट के हिसाब से, तो वहाँ पर भी शायद 800 रुपये ही चल रहा है। तो अगर बंदा कोई पंजाब जाएगा लेकर आने में तो फिर खर्चा हो जाता है, उसकी कॉस्टिंग जो है वो ज़्यादा ऊपर बिल्कुल ऊपर निकल जाएगी। ये वैक्सीनेटेड है, ये भी सही है, डिवॉर्मिंग इनकी हुई हुई है पूरा साल जो है ये फॉर्म। और ये देखें आप अगर गौर करें, इनके शेड में चूना डला हुआ है ताकि बीमारियों से ना ये महफूज रहें। सही। चले मुज़म्मिल भाई, अब जो है हमने बकरे दिखा दिए हैं, तकरीबन सारी ब्रीड्स में हैं, गुलाबी, कामोरी, राजनपुरी और जो है ना वो पटेरी और जो है वो टेडी टापरे हैदराबादी। तो अब हम चलते हैं उस बात की तरफ कि बकरियों के हवाले से भी एक स्कीम जो है ना जिक्र की है आपने, कि वो जो है फिर हम पता करते हैं और वहाँ जाके पहले बकरियाँ भी देखते हैं और फिर पता करते हैं भाई कि बकरियों के हवाले से क्या स्कीम। अच्छा, एक चीज़ मैं यहाँ पे वो बताता चलूँ कि ये जो हैदराबादी टापरे हैं ना, ये वेट के हिसाब से खाली उन्होंने स्पेसिफाई किया कि फॉर सेल नहीं है, क्योंकि ये ब्रीड के हिसाब से उन्होंने बहुत महंगे ख़रीदे हुए। तो इसलिए जो है ना ये 800 रुपये के हिसाब से इनका नहीं बनेगा। लेकिन बाकी राजनपुरी हो जाएँ या पटेरी हो जाएँ या कामोरी हो जाएँ, इनफैक्ट के गुलाबी भी हैं इसमें 2-4, तो वो भी हो जाए, वो सारे जो है ना आपको फॉर सेल होंगे। बर्बरी भी इनफैक्ट 800 रुपये पर केजी के हिसाब से। चलें जी, अब हम चलते हैं बकरियों की तरफ। चलें दोस्तों, अब हम जो है ना वो बकरियों के सेक्शन में आ गए। अच्छा, इसमें मैं देख रहा हूँ कि ब्रीडर भी जो है ना वो इन्हीं के ही ना ब्रीड के हैं, और आप देख सकते हैं एक ही ब्रीड जो है ना यहाँ पर है। बच्चे भी बड़े हो रहे हैं, बकरियाँ ज़बरदस्त कलर में भी बेहतरीन माशाल्लाह। तो मुज़म्मिल भाई, क्या इनके हवाले से क्या स्कीम है? देखें, बकरियों के हवाले से ये स्कीम है, पहले मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूँ कि जो बकरियाँ यहाँ पे क्रॉस करवाई जा रही हैं ना, वो सेम ब्रीड के ब्रीडर से करवाई जा रही हैं, उसमें मिक्सिंग नहीं है। एक जैसे मक्की चीना का ब्रीडर एक ये है, एक वो सामने खड़ा हुआ है, तो एक तो आपको ये श्योरिटी रहेगी कि जो है ना वो बच्चा कैसे प्योर ब्रीड में आएगा, प्योर ब्लड लाइन में आएगा ना। सही है। और एक तो ये श्योरिटी रहेगी। दूसरी चीज़ ये है कि जो कंफर्म गब्बन बकरी होती है 4 महीने में जाके बिल्कुल, यानी कि जिसके आपको कोई शक व शुबा नहीं रहता, कंफर्म हो जाती है, वो बकरी फिक्स रेट 45,000 रुपये के ऊपर आपको मिल जाएगी, चाहे आप मक्की चीना ब्रीड से निकालें
चाहे आप पटेरी निकाल लें जो सामने सेक्शन है, चाहे आप कामोरी की बकरी निकाल लें, इनफैक्ट गुलाबी या राजनपुरी भी निकाल लें, तो वो भी आपको 45,000 रुपये की 4 महीने की गब्बन कन्फर्म, और फिर उसका वो आपको ब्रीडर भी बता देंगे किस ब्रीडर से लगी हुई है, वो आपको मिल जाएगी। चलें उस तरफ चलते हैं, बाकी बकरियों की तरफ चलते हैं, वो वाली दिखाते हैं। ओके जी, अब हम दूसरे सेक्शन में आ गए। यहाँ पर एक बकरा मैं देख रहा हूँ माशाल्लाह इतना बड़ा ज़बरदस्त कद काट का खड़ा हुआ है, और ये पटेरी बकरियों में पटेरी बकरे का ब्रीडर इन्होंने खड़ा किया हुआ है। अच्छा मुजम्मिल भाई, कुछ पलाई के हवाले से भी आप जिक्र कर रहे थे कि पलाई का भी कोई मामलात हैं? हाँ, पलाई सर्विस अवेलेबल है। अच्छा। बकरों की जो है वो 4,500 रुपये मंथली के हिसाब से सही है। उसमें सारी चीज़ें इंक्लूडेड है। अच्छा, यानी उसमें वैक्सीनेशन भी है, डिवॉर्मिंग भी है, सारा यानी कि खुर बनाना, ईच एंड एवरीथिंग जो है ना वो इनके ऊपर है। सही। ठीक है। और बकरी जो है वो 4,000 रुपये के ऊपर है बकरी की पलाई जो है। सही। अलबत्ता जब बच्चा वगैरह हो जाए बकरी का तो फिर वो 4,500 रुपये उसकी भी हो जाती है बकरी की। सही सही सही। फिर उसकी कंजम्पशन थोड़ी सी एक्स्ट्रा चीज़ें, विटामिन वगैरह, मिनरल्स वगैरह वो भी दिए जाते हैं। बिल्कुल सही सही। अच्छा, पलाई के अंदर जो है ना, आपने मानी भाई अंदर देखा ही है माशाल्लाह, ये वो गुली भी दे रहे हैं, और पता नहीं नई नई चीज़ें जो है जो नॉर्मली नहीं दी जा रही होती हैं, उसमें नहीं दी जाती। हाँ। चलें दोस्तों, अब जो है वो अब हम एंड की तरफ जा रहे हैं, और इनके आपके जो शौक़ के लिए है ना नाची ब्रीड इन्होंने भी रखी हुई है, सेल वगैरह के लिए नहीं है, तो वो जो है ना हम आपको दिखाते हैं। माशाल्लाह से अच्छे कलेक्शन है उनकी, खूबसूरत वाइट में भी है, पिंक नोज में भी है। उससे पहले ये गुलाबी बकरा तो दिखाएं, ये भी 800 रुपये केजी के साथ। हाँ, मैंने दिखाया था बिल्कुल। ये देखिए माशाल्लाह, सही। ये चीज़ आपको 800 रुपीज़ पर केजी में मिल रही है, और दूसरे ब्रीड भी हैं, बाकी भी देख लिया आप लोगों ने। तो यहाँ पे आ गए भाई हम नाची की तरफ, और ये आप देख सकते हैं नाची बकरियाँ खड़ी हैं, और ये इनका शौक़ है। ये इनकी जो है ना क्रॉस में इन्होंने नाची, और मुझे बताया था कि नाची और पटेरी के जो है ना, सॉरी नाची और राजनपुरी के क्रॉस में ये ब्रीड निकली है। इनकी भी चाल ऐसी है, तो ये ब्रीडिंग करवा रहे हैं फ़िलहाल, सिर्फ शौक़ है, अभी तो कोई सेल का कोई इनका इरादा नहीं है। और बेहतरीन जो है ना वो इन्होंने ये भी रखा हुआ है। तो मुजम्मिल भाई, अच्छा ये प्रोडक्शन इनकी माशाल्लाह से चल रही है। ये इनके माशाल्लाह से बच्चे भाई यहाँ पे, हाँ, चक्की वाले दुम्बे भी आई थिंक यहाँ पे दिख रहे हैं मुझे, पर ये सेल के तुर्की दुम्बे जो होता है ना वो भी हैं इनके पास, वो भी फॉर सेल हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, सही है सही है। उनकी मैंने प्राइसिंग मालूम नहीं करी, तो वो आप कांटेक्ट करके राशिद भाई से मालूम कर सकते हैं। मैं वही बार बार बात बोल रहा हूँ कि इतने सारा, यानी कि तकरीबन उन्होंने बताया कि 500 के करीब उनके पास टोटल जो है ना वो कलेक्शन है, तो वो एक वीडियो में दिखाना पॉसिबल नहीं है। आपको हर वैरायटी मिल जाएगी, राजनपुरी, कामोरी, गुलाबी, टेडी, बर्बरी, टापरा, मक्खी चीना, नाची। तो मसला कुछ पता नहीं क्या रह गया, कौन सी ब्रीड रह गई जो उन्होंने रखी नहीं है। सामरोठी ब्रीड के भी कुछ मुझे बकरे दिखे हैं, और फिर दुम्बे भी आपके सामने, लॉन्ग टेल भी हैं, चक्की वाले भी हैं। तो मशवरा यही है दोस्तों, विज़िट ज़रूर करें, और जो चीज़ पसंद आए और फिर हमें बताएं कमेंट करके कि आपको कैसी लगी ये वीडियो और इनका फॉर्म कैसा लगा। ओके दोस्तों, यहाँ पे जो है अब हम वीडियो को जो है वो एंड, बिल्कुल एंड, वाकई वाला एंड करने वाले हैं। और मैंने आपको पूरा जो है ना वो ओवरव्यू वगैरह मुजम्मिल भाई की सारी हमने मालूमात सब ले ली है, और एक माशाल्लाह से एक अच्छा सा जो है ना माशाल्लाह इन्होंने जगह बनाई हुई, ग्रीनरी वगैरह ज़बरदस्त है। सर्दियों का सेटअप एक पीछे की तरफ है, वो उस तरफ में गया नहीं, और वो भी इंतज़ाम सारा करके रखा हुआ है। तो मुजम्मिल भाई को थैंक्स कहेंगे, क्योंकि इन्होंने एक शौक़ भी कराया, इन्फॉर्मेशन वाली एक देखा जाए तो हमें देखने को ही मिला भाई, सीखने को यहाँ पे मिल जाएगा इंशाल्लाह, और एक अच्छे शौकीन का सेटअप दिखाया, तो उसके लिए बहुत शुक्रिया मुजम्मिल भाई को। ठीक है मुजम्मिल भाई, आखिर में कोई बात कहना चाहें? आखिर में मैं ये बात कहना चाहूँगा कि इस वीडियो में जो है ना आपके 2 पसंदीदा दोस्त हैं, मानी भाई, मुजम्मिल भाई। ठीक है, तो बता दो दे उसमें तो मानी और मुजम्मिल कौन कौन है? हाँ, दिस इज़ मुजम्मिल एंड दिस इज़ AR मानी। ठीक है, कैटल मार्केट कराची और AR मानी। ठीक है, अब ये क्या है कि YouTube पर एक ही लाइक का बटन होता है, लेकिन बंदे 2 हैं, तो अभी आप लोगों ने खुद सोचना है कि उसको करना कैसे है। ठीक है ना, तो खुद भी लाइक करना है, दोस्तों से भी लाइक करवाना है। दूसरा यूं डिसलाइक वाला ना दबा दें, कि दोनों दबा दिए, तो ऐसा यूं कर सकते हैं, पहले डिसलाइक दबा दें फिर लाइक दबा दें, तो वो आखिरी लाइक जो होगा ना वो लाइक ही काउंट हो जाएगा। चले जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुजम्मिल भाई और आप सबका वीडियो देखने के लिए एंड तक। मुझे उम्मीद है कि आप राशिद भाई को जो है अच्छा रिस्पांस देंगे। अच्छा इन्होंने जो है ना एक जानवर वगैरह पाला है, और अच्छे तरीके से सबसे ज़्यादा बस ये कि आखिरी सवाल रहेगा कि बताएं 800 रुपये पर केजी वाली जो स्कीम है वो कैसी लगी आप लोगों को? मुझे तो यकीन करने, जब फिजिकली बकरे देखेंगे ना आपको लिटरली बहुत पसंद आएगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
चलिए दोस्तों, इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।